ये चेंज ऑफ क्लाइमेट के वजह से जो सर्दी ज़ुकाम खांसी कोल्ड कॉफ फीवर जो है आते हैं, ये अभी जो है सीज़न जो ये महीने में जो है जब क्लाइमेट चेंज होता है, जिसमें जो है दिन जो है गर्म रहते हैं, रात में जो है ठंड रहती है, हॉट डेज कोल्ड नाइट्स, हॉट डेज कोल्ड नाइट की वजह से जो है तकरीबन जितने भी लोग हैं जो जिनको भी एज है, ओल्ड है, बच्चे हैं, मामूली सर्दी आना, ज़ुकाम, छींकें आना, गला ख़राब होना, फीवर, ये सिम्टम्स रहते हैं। अभी इसमें जो है इन प्रॉब्लम के वास्ते जो है होम्योपैथी दवाई के 2-3 दवाई जो है ये इस्तेमाल करने से जो है आपको जो 2-3 दिन के अंदर ही जो है ये सर्दी ज़ुकाम खांसी बुखार ये चीज़ जो है आराम हो जाता है आपको। मेन सर्दी ज़ुकाम में नाक छींकें आना, नाक बंद होना, गले में खराश रहना, ये चीज़, इन चीज़ों के वास्ते आप होम्योपैथी की दवाई अगर इनिशियल में अगर है हेपार सल्फ 30 के जो है 4-4 गोली 3 टाइम दिन में ले लीजिए। जुकाम छींकें आ रहे, नाक बंद हो रहा, नाक से पानी टपक रहा, हेपार सल्फ जो है 30 से 3 से 4 ड्रॉप 4-4 गोली लेने से जो है, या इसके ड्रॉप्स भी जो है 2-2 ड्रॉप 3 से 4 टाइम लेने से काफ़ी हद तक आपको फ़ायदा हो जाता है। साथ ही साथ इसके साथ कई लोग बोलते हैं कि रात को जब सोने से नाक बंद हो जाता है, दोनों भी नाक बंद हो जाए, किसी को एक नाक बंद हो जाती है, इसके साथ जो है जो सांस लेने में तकलीफ़ होती है, ये नाक खुलने के रास्ते होम्योपैथी में एक अच्छी दवाई जो है डलका मारा बोल के आते हैं, काफ़ी कम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। ये डलका मारा जो है आप 30 पोटेंसी के 4-4 गोलियां 3 से 4 बार आप इस्तेमाल करिए। इससे जो है आपको जो है तुरंत जो है 1 दिन या 2 दिन इस्तेमाल करने से आपका नाक खुल जाता है। नाक खुलने से नाक सांस लेने भी, और इसके साथ हेडेक भी, नाक बंद रहने की वजह से हेडेक भी आता है, हेडेक का भी प्रॉब्लम इससे जो है चले जाता है। तीसरे इसके साथ जो है गले में इरिटेशन, सर्दी ज़ुकाम खांसी वगैरह होते हैं, एक सीसी ड्रॉप्स बोल के मिलता है आपको, जो है इजीली अवेलेबल है मार्केट में। सीसी ड्रॉप्स जो है होम्योपैथी का ड्रॉप्स, इसके 10-10 ड्रॉप 3 टाइम थोड़ा मामूली सा नॉर्मल पानी या कुनकुना पानी में भी जो है 10-10 ड्रॉप 3 से 4 टाइम ले लीजिए। 4 टाइम लेने से इससे जो है सर्दी खांसी ज़ुकाम या फीवर भी रहा तो आपको कम हो जाए। फीवर के साथ जिस्म में दर्द है, आंखें जल रहे हैं, सर भारीपन है, या वो उसके साथ जो है गले में भी तकलीफ़ है, तो ब्रायोनिया 30 बोल के एक दवाई आएगी, वो 30 बोल के दवाई इस्तेमाल कर लीजिए। इससे जो है काफ़ी हद तक आपको फ़ायदा हो जाएगा। तीसरा, बहुत ही ज़्यादा फीवर है, बेचैनी है, घबराहट है, नींद नहीं आ रही है, आर्सेनिकल 200 पोटेंसी का दवाई जो है 4-4 गोली 3 टाइम जो है जो बड़े लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, उसी का आर्सेनिकल 30 जो है छोटे बच्चों के लिए भी दे सकते हैं 4-4 गोली 3 टाइम। इससे जो है सर्दी ज़ुकाम खांसी फीवर काफ़ी हद तक आराम हो जाए।